नाज़रीन, भारत सारा साल से आबी जारियत का मुज़ाहरा करता आया है और इसकी वजह से पाकिस्तान को माजी में शदीद सैलाबी सूरत हाल से दो चार होना पड़ा। गुज़िश्ता साल भी भारत की जानिब से दरिया सतलुज में बग़ैर किसी पेशगी इतला के सैलाबी पानी छोड़ा गया था। सतलुज, रावी और चनाब ये पाकिस्तान के अंदर बड़े दरिया हैं जो भारतीय आबी जारियत का सामना करते हैं। अब इस मरतबा भारत ने एक मरतबा फिर बग़ैर किसी पेशगी इतला के बांग्लादेश के अंदर बड़ा सैलाबी रेला छोड़ा है। डम्बूर डैम से पानी का इखराज किया गया, जिसकी वजह से बांग्लादेश के अंदर 11 अज़ला शदीद सैलाबी सूरत हाल से दो चार हो चुके हैं। बताया जा रहा है कि सरहदी इलाकों में रेलवे का निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है, सड़कें टूट चुकी हैं, पुल तबाह हो गए हैं और मुख्तलिफ देहात और गांव जिनका ज़मीनी राब्ता इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुनक़ते है। सरहदी शहर चिटागांग का भारतीय दारुल हुकूमत ढाका से राब्ता मुनक़ते हो चुका है और अब तक की इतलात के मुताबिक 3 लाख से ज़ायद अफराद इस वक्त फ्लड रिलीफ कैंपों में मुंतकिल किए जा चुके हैं। लाखों लोग बेघर होने के बायस इन लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किल सूरत हाल का सामना है और दूसरी जानिब मुसलसल मूसलाधार बारिशों का सिलसिला भी जारी है। मानसून का ख़तरनाक स्पेल इस वक्त इंडिया और बांग्लादेश में शदीद सैलाबी सूरत हाल पैदा कर रहा है, जबकि भारत की जानिब से जो आबी जारियत का मुज़ाहरा किया गया है उसकी वजह से बांग्लादेश में इस वक्त एमरजेंसी की सूरत हाल हो चुकी है। जो बांग्लादेश के अंदर सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। ये मनाजिर भी आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहाँ पर मुख्तलिफ़ इलाकों में सैलाबी रेले दाखिल हुए हैं और इसकी वजह से जो शहरी हैं उनको मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा है। भारत हर साल इस तरह की सूरत हाल से पहले पाकिस्तान को मुतासर करता है। बग़ैर किसी पेशगी इतला के पानी छोड़ना भारत का मामूल है और साल हर साल से यही रूटीन चली आ रही है। इस दफ़ा भी बताया गया है कि भारत ने बग़ैर किसी इतला के बांग्लादेश के अंदर डम्बूर डैम से पानी का इखराज किया और बांग्लादेश ने सैलाबी सूरत हाल का ज़िम्मेदार भारत को ठहराया है। इस वक्त बांग्लादेश के अंदर अनस्टेबिलिटी है। चंद रोज़ पहले ही तलबा तहरीक के नतीजे में जो साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद है उसको तवील इक़्तिदार से महरूम होना पड़ा और हसीना वाजिद बांग्लादेश से फ़रार होकर भारत के अंदर पहुंच गई थी। तो इस वक्त जो सियासी हल्के हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत ने बांग्लादेश से बदला लेने के लिए ये आबी जारियत की है और बांग्लादेश के अंदर इस वक्त शदीद तूफ़ानी सूरत हाल पैदा हो चुकी है, बहुत ज़्यादा हालात ख़राब है। हम दुआ करते हैं कि बांग्लादेश में हमारे भाई जिस तरह से सैलाबी सूरत हाल से दो चार हैं तो अल्लाह पाक उनकी मदद फरमाए। पाकिस्तान की जानिब से भी बांग्लादेश के सैलाब मुतासिरीन की मदद की ऑफ़र की गई है और आने वाले दिनों में मज़ीद बारिशों की पेशीन गोई भी जारी है। तो ऐसी सूरत हाल में बांग्लादेश के अंदर जो सैलाबी सूरत हाल है वो मज़ीद ख़राब होने का ख़दशा है।